100, 102 शायद आग वाग लगा है। बच्चों का रिएक्शन देख लीजिएगा। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज हम आए हैं एक न्यू व्लॉग बनाने। जैसे कि आपने देखा था मेरे लास्ट व्लॉग पे, मैंने बताया था कि एडेप्टर मंगाया है, उसका मैंने सेटअप किया था GoPro का। तो इस व्लॉग पे हम लोग चेक करेंगे उस माइक का मीन्स वॉइस क्वालिटी भी, ऑडियो क्वालिटी कैसा है वही चेक करेंगे। तो इसीलिए मैं एक आया हूँ खाली सी रोड पे। यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे और चलेंगे लोकेशन पे, वहाँ जाके चेक करेंगे कि वॉइस ऑडियो क्वालिटी माइक एडेप्टर GoPro का कैसा है। तो सामने एयरपोर्ट है, प्लेन फ्लाई कर रहा है। उस साइड है जो मेरे अपोजिट पे वो एयरपोर्ट है सोनारी का। ये इंटरनेशनल नहीं है, डोमेस्टिक है। सो गाइस, जैसे कि ये मेरा सेटअप है GoPro का। ये वाला जो आपको दिख रहा है ये माइक एडेप्टर है, यहाँ से वायर है कनेक्ट के अंदर मैंने सेट किया है माइक को। और ये GoPro है, ये केस पे लगा हुआ है। तो ऐसा कुछ सेटअप है, देखने में ऐसा कुछ दिखता है। साइड में दिखाता हूँ, ऐसा कुछ दिखता है साइड से, फ्रंट से ऐसा कुछ दिखेगा। तो चलिए इसको चेक करते हैं हम लोग, मीन्स कैसा दिख रहा है, मीन्स कैसा ऑडियो क्वालिटी आएगा वो हम लोग चेक करेंगे आज की वीडियो पे। सो गाइस, मैं अब आ चुका हूँ अपने GoPro सेटअप पे। तो चलिए अब चलते हैं माइक टेस्ट करने। गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, चलते हैं हाईवे साइड। हाईवे में जाके चेक करेंगे कैसा है, कैसा ऑडियो क्वालिटी आ रहा है। क्योंकि यहाँ तो मुझे लग नहीं रहा है सिटी के अंदर में मैं गाड़ी को ठीक से भगा पाऊँगा। तो पूरी खाली रोड वहीं मिलेगा, वहीं कुछ भगा पाएंगे। तो यहाँ से लेते हैं गाड़ी और चलते हैं। यहाँ से सीधा जाएंगे तो आ जाएगा कि ये स्कूल का कुछ बच्चा लोग का छुट्टी हुआ है। लगा है ऑलमोस्ट 11:30 के आसपास का टाइम है। अभिनंदन वास। यहाँ से राइट में मेरा एक फ्रेंड का घर है, बट अभी फिलहाल उसके पास तो नहीं जाएंगे। हम लोग अपने काम से जो निकले हैं वो काम करने चलते हैं। धूप भाई, गर्मी तो इस बार बहुत ही भयंकर वाला गर्मी। आज थोड़ा कम है, बट 2 दिन से मैं निकल नहीं पा रहा हूँ उस चीज़ के लिए। इतना धूप दे रहा है ना कि क्या ही बोले भाई, मन ही नहीं कर रहा एकदम निकलने का। बट ब्लॉगिंग करना है तो करना है। तो आज मैंने देखा थोड़ा सा हल्का कम है धूप, तो चलो आज ही ब्लॉग बना लेते हैं, ना तो ज़्यादा डिले भी नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आप कुछ दिन पहले क्लाउड वेदर बहुत ही साफ था। 2 दिन से, लास्ट 2-3 दिन से जो इतना धूप था, बाप रे बाप, क्या भी बोला जाए। कैसा चला रहे हैं चाचा जी। यहाँ से हम लोग चलेंगे, हाँ यहाँ पे हाईवे वाला रोड है, तो यहाँ से ठीक हम लोग चेक कर सकते हैं थोड़ा गाड़ी को भगा के। सो गाइस, फाइनली हम लोग GoPro का एडेप्टर का ऑडियो टेस्ट करने फाइनली हम लोग मरीन ड्राइव पे आ चुके हैं। क्योंकि मेरे हिसाब से यही बेस्ट रोड है जो कि खाली आपको मिलेगा, और इस पर आप थोड़ा गाड़ी भगा भी सकते हैं और टेस्ट कर सकते हैं, मीन्स कैसा स्पीड पे वॉइस क्वालिटी कैसा आ रहा है। तो अलग अलग स्पीड रेंज पे हम लोग चेक करेंगे कि मीन्स ऑडियो क्वालिटी कैसा आ रहा है। इसीलिए मैंने आज का ये वीडियो
मेन मोटिव यही है आज के वीडियो का कि इस पे हम लोग ये माइक का ऑडियो क्वालिटी टेस्ट करेंगे कि मीन्स लेना वर्थ इट होता है या नहीं होता है। अब लिया तो मैंने है, इसीलिए जहाँ तक मुझे लग रहा है क्वालिटी, वॉइस क्वालिटी तो अच्छा ही आ रहा होगा, बढ़िया ही आ रहा होगा। ऐसा नहीं कि मीन्स साइड के व्हीकल्स का नॉइज़ कैप्चर नहीं करना चाहिए, नहीं तो फिर भाई दिक्कत है। अभी फ़िलहाल जो मैं गाड़ी चला रहा हूँ ये 30 के स्पीड पे है, ज़्यादा नहीं है। आगे जाके इसको मीन स्पीड थोड़ा और बढ़ा के भी चेक करेंगे, तो आप बताइएगा गाइस चेक करके कि मीन्स ऑडियो क्वालिटी कैसा आ रहा है। मुझे तो अभी कुछ पता नहीं चल रहा है। फ़िलहाल जब मैं एडिटिंग के लिए बैठूंगा, ऑडियो को बाद में सुनूंगा तो पता चलेगा कि कैसा ऑडियो क्वालिटी है। तो अभी 30 की स्पीड पे तो हम लोगों ने चेक किया। अब थोड़ा गाड़ी आगे जाके गाड़ी का स्पीड को अब थोड़ा हल्का इंक्रीज़ करते हैं, 45-50 पे देखते हैं कैसा ऑडियो क्वालिटी आ रहा है। चलिए गाड़ी को हल्का सा टानते हैं, ज़्यादा नहीं खींचेंगे, हल्का सा टानेंगे, 50 के तक ही रखेंगे। यहाँ पे रोड थोड़ा खाली मिलता है ना, तो आप खींच सकते हो। बाकी में मीन्स आप थोड़ा सा पिकअप दोगे तुरंत फिर आपको ब्रेक लेना पड़ जाता है। तो अच्छा रोड भी रहना चाहिए मीन्स हाई स्पीड पे टेस्ट करने के लिए ऑडियो क्वालिटी को। खाली रोड मिलेगा तो ही आप गाड़ी को भगा पाओगे, नहीं तो फिर क्या होता है दिक्कत, आपको बार बार गाड़ी को स्लो डाउन करना होता है। सिटी के अंदर तो ज़्यादा चलाना भी नहीं चाहिए क्योंकि एक्सीडेंट्स का चांसेस होता है। ये खाली मैं टेस्ट पर्पस से चेक कर रहा हूँ कितना मीन्स कैसा ऑडियो क्वालिटी आ रहा है कैसा नहीं। तो अभी जो फ़िलहाल गाड़ी की स्पीड है वो 50 है, तो आगे जाके अब इसको थोड़ा और इंक्रीज़ करेंगे। अभी 50 है तो हम लोग आगे अब चेक कर थोड़ा सा स्पीड करते हैं, 65-70 तक देखते हैं कैसा ऑडियो क्वालिटी आ रहा है। तो मेरा तो थोड़ा सा फोकस आगे ही रहेगा, स्पीड पे नहीं रहेगा। अभी ये जो है ऑलमोस्ट गाड़ी का स्पीड है अभी 60-70 के आसपास है, 69, 68 आप देख सकते हो, 68 है, 69, 70 के स्पीड पे मैं चला रहा हूँ। देखते हैं कैसा आता है ऑडियो क्वालिटी। और ये अभी सोनारी का फिर ब्रिज, लेकिन हम लोग को यहाँ से लेना था यू टर्न। ज़्यादा आगे जाके कोई फ़ायदा है नहीं, वहाँ जाएंगे नहीं। यहीं से हम लोग यू टर्न, आगे से हम लोग यू टर्न लेंगे और फिर हम लोग चेक करेंगे कि अभी हम लोग तो चेक किया हमने, अभी हम लोग ने फ़िलहाल चेक किया 70 तक का। अब हम लोग 80, 90 और 100 चेक करेंगे। 80, 90 और 100 की स्पीड पे कैसा ऑडियो क्वालिटी है। तो 100 से ऊपर नहीं जाऊंगा मैं क्योंकि मन नहीं है अभी उतना स्पीड गाड़ी को चलाने का। ऐसे ही आपने न्यूज़ तो देख ही लिया होगा, कुछ दिन पहले जो न्यूज़ आया था हमारे प्रो राइडर 1000 का एक दुर्घटना, एक्सीडेंट हो गया। अनफॉर्चुनेट था, बट अब थोड़ा उतना मन भी नहीं करता है ज़्यादा गाड़ी को भगाने का भाई। अब हर टाइम आपको 100, 120, 100, 150, 200 कोई मतलब नहीं है उतना भगा के, क्या ही मिल जाएगा। अभी तो फिलहाल मैंने भी सोचा है कि ज़्यादा गाड़ी इतना स्पीड चलाने की ज़रूरत तो है नहीं, तो खाली टेस्ट कर सकते। अभी गाड़ी को 100 तक चेक करेंगे। तो चलिए यहाँ से गाड़ी को थोड़ा सा खींचते हैं, यहाँ से गाड़ी को खींचते हैं, 100 तक ले जाएंगे। और 100 पे जैसा कि आप देख रहे हैं आगे पूरा रोड खाली है, तो आराम से मैं इसको 100 तक तो ये चल ही जाएगा। 100 पे कैसा ऑडियो क्वालिटी आता है वो आप लोग को पता चलेगा। अभी देखिए 95, 99, 100, 102, इस पर देखिए ऑडियो कैसा गाड़ी। मुझे तो बिल्कुल पता नहीं कि कैसा आ रहा होगा ऑडियो, बट 100 पे है। यहाँ का रोड भी उतना बढ़िया है नहीं, अनइवन रोड है।
बाबासीर वाला रोड बना हुआ है गाइस इधर, तो इसीलिए मुझे स्पीड को कम करना पड़ा। पोर्ट होल्स भरे हुए हैं और इतना ट्रक वगैरह चल रहा है, लिमिट पुश करना नहीं चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि नहीं करना है तो भाई मत करो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है भगाने का। एक वीडियो के लिए अपना जान को जोखिम में कभी नहीं डालना चाहिए। अभी थोड़ा मिला है, यहाँ देख लेते हैं भगा के। बट रोड तो मीन्स ऐसा नहीं है कि अच्छा रोड बना है, रोड बना है बट देख रहे कहीं पे भी ओवरले कर दिया है रोड को, कहीं पे टूटा है वहाँ थोड़ा सा बना दिया है, अनइवन रोड है पूरा। ये क्या हो गया, शायद आग वाग लगा है। अभी मेरा वाइजर ओपन है इसीलिए वॉइस आ रहा होगा, अभी मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो गाइस जैसा कि आपने देखा, आज हमने चेक किया है ऑडियो क्वालिटी। इसका टॉप एंड हमने चेक, मीन्स टॉप एंड तो नहीं बोलेंगे इसको, 100 के स्पीड पे हमने चेक किया है कि ऑडियो क्वालिटी कैसा आता है। तो उससे ज़्यादा मैंने चेक ही नहीं किया, मुझको करना ही नहीं था। 100 तक का ऑडियो क्वालिटी अगर बढ़िया आ रहा है तो और बंदे को क्या ही चाहिए, इनफ है। आप हर टाइम तो 100 पे नहीं चलाओगे ना, व्लॉगिंग कर रहे हैं आराम से 60-70 में भी अगर चल रहे हो तो अच्छा आपका ऑडियो क्वालिटी आ रहा है, तो फिर ये GoPro का माइक एडेप्टर बेस्ट है, आपको उसको लेना चाहिए। वो अभी चेक तो मैं घर जाके करूँगा, तो यहाँ से हम लोग फिर रिटर्न चलते हैं घर की ओर। सो गाइस आज का वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, और आपको अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक कर दे वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए मैं लाता रहूँगा। सो ओके गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो सून। अभी मैं आपके लिए रेगुलर व्लॉगिंग करने का सोच तो रहा हूँ, बट इतना गर्मी दे रहा है कि भाई घर से निकलने मिलता नहीं है और मन भी नहीं करेगा आपको, इतना कड़ा धूप है। तो बस थोड़ा जिस दिन कम रहेगा हल्का फुल्का निकल के वॉक कर लेंगे। तो अब हम लोग चलते हैं घर की ओर। इसी रोड से हम लोग आए थे, अब इसी रोड से हम लोग चलते हैं घर। सो गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग। मिलते हैं आपसे ऐसे ही नेक्स्ट व्लॉग पे। टिल देन टेक केयर, बाय।